दिस इज ऑस्कल्टेटरी मेथड। ओके, इसके अंदर भी हम स्टार्टिंग में क्या करेंगे, पहले पल्स को पैल्पेट करके ओके प्रेशर, जो कफ का प्रेशर है वो रेज करेंगे। ओके, इस पॉइंट पे जाके हमें पल्स सुनाई देनी बंद हो जाएगी। ओके, वहाँ से हम 20-30 पॉइंट्स ऊपर ले जाएंगे। ओके, अब हम स्टेथोस्कोप यूज़ करेंगे। स्टेथोस्कोप हम चेक कर लेंगे कि वो चल रहा है। उसको हम मीडियल आर्टरी जो अपने क्यूबिटल फोसा के अंदर है वहाँ पे रखेंगे। ठीक है, अब कफ का प्रेशर हम धीरे धीरे लोअर करना स्टार्ट करेंगे। ओके, जहाँ पे आपको ऑस्कल्टेटरी मेथड में हम 5 फेजेस में बीपी चेक करते हैं। ओके, फर्स्ट फेज़ के अंदर आपको शार्प टैपिंग साउंड सुनाई देगी। ठीक है, यहाँ पे। ठीक है, आप यहाँ पे फोकस कर सकते हो। इसका बीपी 120 है। अब मुझे स्टेथोस्कोप के अंदर भी टैपिंग साउंड सुनाई दे रही है, जिस तरह टैप करते हैं, टिक टिक टिक। ठीक है, ये है इसका सिस्टोलिक बीपी। ये रीडिंग एक नोट कर लोगे। ठीक है, नाउ सेकेंड, अब इसको हम स्क्रू को थोड़ा सा और लूज करेंगे। अब 98 पे जाके जो मुझे ये सेकंड फेज़ है, इसके अंदर जो साउंड है वो हल्की सी स्विशिंग, हल्की सी डल हो जाएगी। ठीक है, ये है सेकंड फेज़। ये भी रीडिंग हम नोट कर लेंगे। स्टेथोस्कोप को अपनी जगह पे फिक्स रखेंगे। फिर हम थर्ड फेज़ की तरफ चलेंगे। अब हमें क्लियर बैंगिंग साउंड सुनाई देनी स्टार्ट हो जाएगी। ये 98 के ऊपर आ रही है, जूम करके दिखाओ। ओके, अब ये हमें क्लियर बैंगिंग साउंड सुनाई दे रही है, जिस तरह से कोई दरवाज़ा खटखटाता है। ओके, लाइक हार्ट बीट। ठीक है, उस तरह की साउंड सुनाई देती है। ये है थर्ड फेज़। ठीक है, अब हम फोर्थ फेज़ की तरफ जाएंगे। ये 8 से 10 पॉइंट और नीचे होगी। यस, 85 के ऊपर ये साउंड अब बिल्कुल डल हो चुकी है, कम हो चुकी है। ये है फोर्थ फेज़। ओके, बीपी चेक करने का। और लास्ट फेज़ के, अब जो ये वाला फोर्थ फेज़ है, यही आपका डायस्टोलिक बीपी है। ओके, 85 है इस पर्सन के अंदर। तो वो है, ऊपर वाला हमने देखा 120 था और नीचे वाला 85 है। ठीक है, इन बिटवीन जो 2 फेज़ आ रहे थे वो सेकंड और थर्ड फेज़ थे। अब जो फिफ्थ फेज़ है, अब मुझे साउंड बिल्कुल हल्की सुनाई दे रही है। ठीक है, जो कि डल साउंड है फिर से। अब लास्ट फेज़ जो है वो रीडिंग तब लेनी है जब ये बिल्कुल चली जाए और ये साइलेंट फेज़ स्टार्ट हो जाता है। ये होता है फिफ्थ फेज़ ऑफ ब्लड प्रेशर। ठीक है, अब इसको आप साइलेंट फेज़ पे लाके, यस, अब आप नीचे तक जितना भी ले आओगे बिल्कुल प्रेशर अनलूज कर दोगे, मतलब तो वहाँ तक बिल्कुल साइलेंस रहेगा स्टेथोस्कोप के अंदर। तो ये वाला है आपका फिफ्थ फेज़। ठीक है, ये स्टार्ट हो गया था 80 से। ठीक है, ये हम 5 रीडिंग इस तरह से प्रॉपर बीपी की हम लेते हैं। ओके।